सो गाइस, आज की वीडियो में हमने बनाया कैट केस जो आपको दिखा रहे हैं। अभी यहाँ पे देखो हमने वो डाल रखा है सफाई के लिए, खाने के लिए, और काफ़ी अच्छे से फिट हो रहा है यहाँ पे। और बाकी जो आप देख सकते हैं यहाँ पे दरवाज़ा काफ़ी अच्छा है, और इधर भी एक डाला हुआ है जो कि इसमें 5 से 6 कैट आराम से आ सकती है। और बाकी साइड में पाइप भी लगा रखा है उसकी सफाई के लिए, जो अंदर वो लोग करेंगे कुछ भी तो साफ़ तो करना पड़ेगा भाई। तो उसके लिए हमने साइड में पाइप लगा रखा है। अभी हम पानी डाल के देखते हैं पाइप चलता है, काम करता है नहीं करता। चलो भाई, ये तो एकदम टकाटक है। और बाकी कैसा लगा आप बताइए वीडियो में। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।